Core team members, please come here and help us for bringing the bouquets up here. 4-5 members I need here. Can you help us? Let me just remove this chair. So welcome, ma'am. Welcome. Thank you so very much for taking out your very prestigious time for us. Thank you so very much. आप से मैं चाहूंगा दो शब्द तो जरूर आज मैं बगैर कहे जाने नहीं दूंगा आपको. मैम प्लीज फॉर द पीपल टू वर्ड्स फ्रॉम योर साइड. गुड इवनिंग. आई वुड जस्ट से वन थिंग कि जब कोई अपना एक नया कदम आगे बढ़ाते हैं और एक ऐसा बड़ा कदम कि आप दो फिल्में साथ में लॉन्च कर रहे हैं, मैं चंद्रकांत जी को और उनकी वाइफ नीरज को, वो नीरजा नहीं है, नीरज हैं सिर्फ, सो दे आर इक्वली डोमिनेंट पार्टनर्स. आई वुड विश देम ऑल द बेस्ट. आई थिंक ये एक बहुत अच्छा वक्त है फिल्म इंडस्ट्री में आने का, क्योंकि एक हट के अलग अलग टाइप की फिल्में बन रही हैं. वो एक टिपिकल जो एक इरा था कि सिर्फ बॉय मीट्स गर्ल एंड नाच गाना वाली फिल्में नहीं, आजकल बहुत अलग अलग सब्जेक्ट्स पे, अलग अलग टॉपिक्स पे और अलग अलग टैलेंट्स को लेके फिल्में बन रही हैं. सो आई विश यू बोथ ऑल द सक्सेस, विश योर फिल्म्स ऑल द सक्सेस. एंड आई मस्ट से आपकी आवाज़ बहुत अच्छी है और वाकई बहुत अच्छा लगा आपको सुन के भी. एंड द बैंड वॉज रियली ट्यूली टैलेंटेड, क्योंकि मैंने इस किस्म का बैंड नहीं देखा है पहले, मुंबई में तो नहीं देखा है, शायद राजस्थान के लोगों के लिए ये फिर भी एक कॉमन चीज़ हो. वी आई रियली एंजॉयड द म्यूजिक एंड थैंक यू फॉर इन्वाइटिंग मी एंड आई विश यू सुपर सुपर गुड लक. तो आपकी फिल्म की
100 डेज हो, जुबली हो, जब भी होगा फिर आप फिर से बुलाइए एंड वी विल कम एंड सेलिब्रेट विद यू. गुड लक एंड गॉड ब्लेस यू. थैंक यू. थैंक यू सो वेरी मच मैम. मेरा जीवन तो धन्य हो गया आपके. गाइस तालियां, रुकनी नहीं चाहिए. थैंक यू अमीशा. In the garden, from the directors and the producer of Cinemirchi Productions, to the most gorgeous lady, one of the most gorgeous lady I can say, I correct my words, Amisha Patel. Amisha, gorgeous, pretty actresses who have done a remarkable job in the industry, to aisa ho jata hai. Amisha ji, the word. For the Sene Mirchi production and Chandrakant and family. More than two words, why be confused? Good evening, ladies and gentlemen. First of all, I'd like to congratulate and thank Mr. and Mrs. Sharma for being so kind to invite me. A launch of a production house is something extremely special. You need extreme guts, courage, and may I be so strong as to say balls of steel. And that too, not one, but with two ventures simultaneously. I launched my own production house, Amisha Patel Productions, a while back. And my debut film, Desi Magic, is going to be seeing the light of day very soon. I know how hard it is to be behind the camera as well as in front of it. But being behind it is very, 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 very difficult. And again, I reiterate, not with one, but two projects simultaneously. I'm privileged to be part of this evening, to be in the prestigious company of the most beautiful lady, Mrs. Poonam Dhillonji, who I was an ardent fan. And every time I look at her, I mean, I've grown up singing her songs and loving her gorgeous long hair and trying to grow it like that. And always, seeing myself and saying, you know, I want to age as beautifully and gracefully as her, where she can actually give a run for her money, even today, to all of us youngsters. So, and Rimi, who's been a colleague and a friend and, you know, been with me all the time, and she's giving me flying kisses from there, so I'll give it back to you later. But thank you guys for this honor. The band, I must make a mention, was so energetic, so enthusiastic, so talented, and it's a first time viewing and seeing pleasure for me as well. I have shot and visited Rajasthan very avidly, and I've had the good fortune to see and experience a lot of the musical culture amongst a lot of the other cultures, but this was really, really unique, and just goes to show the kind of cinema y'all are going to make, because you all have chosen someone unique to come here and perform with us tonight, and so I'm sure that even the films you all will make will be really unique and loved, like the performance today was loved. So I want to thank you all once again, wish you all the very, very, very best, because production is no easy job. You've got a fabulous partner, and I'm sure you'll make the best of it. I'd like to be called for the success party as well. Definitely. So here's wishing them a very, very successful Mirchi Lagado Cine Mirchi Productions scheme. Wow! Talia! Thank you so very much, Amisha. Thank you. ये दिल्ली वाले कंजूस ज्यादा नहीं हो गया, भूख लग रही है. दिल्ली राजस्थान यूपी वाले क्या बात क्या है. नहीं यार ऐसे नहीं, मजा नहीं आता है. यू नो एक्टर्स हैं, जोर से एटीट्यूड, यू नो तालिया, जबरदस्त. Please welcome us, sir. First of all, ये जो event है इसके लिए मुझे जो invitation आया है वो सिर्फ आधा घंटा पहले आया है. उसके लिए तो और जोर से तालियां. आधा घंटा 45 मिनट्स आई थी उसके पहले आया है, तो मैं दौड़ दौड़ के भाग भाग के आई हूँ, क्योंकि जुहू से, मेरे घर से जुहू आने के लिए 5 किलोमीटर आने के लिए 45 मिनट्स लगता है. तो आई थिंक इनविटेशन आने के बाद ही मैं भाग भाग के इधर आई हूँ, और मुझे बहुत खुशी हो रही है आज इवेंट में आके, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे बहुत सारे जान पहचान लोग मिल गए. फर्स्ट ऑफ ऑल अमीशा मिल गई,
दो महीना बाद हम लोग फिर से मिल रहे हैं, एक इवेंट किया था हमने साथ में. जब भी उनसे मिलती हूँ मुझे अच्छा लगता है, ऐसा लगता नहीं कि हम काम कर रहे हैं, हमेशा बहुत इंजॉय करती हूँ मैं उनके साथ, उनका कंपनी. और आई वुड लाइक टू थैंक चंद्रकांत जी और उनकी वाइफ नीरज जी मुझे ये अपॉर्चुनिटी देने के लिए. थोड़ा लेट दिया अपॉर्चुनिटी, लेकिन ठीक है चलेगा, दिया तो सही. और मैं आई वुड लाइक टू कॉन्ग्रेचुलेट दीज टू. ये सिने मिर्ची प्रोडक्शन हाउस हाउस के साथ दो फिल्में लॉन्च करने के लिए, एक फिल्म में संभलती नहीं है, दो दो फिल्म कैसे लॉन्च कर रहे हैं एक साथ यार, बहुत डिफिकल्ट है. मैं खुद एक फिल्म प्रोड्यूस कर चुकी हूँ 2 साल पहले, छोटी फिल्म थी बुधिया सिंह बॉर्न टू रन, ट्रू स्टोरी के ऊपर थी. और वायाकॉम 18 के साथ हमने फिल्म बनाई थी मनोज बाजपेयी जी के साथ, उसको नेशनल अवार्ड मिला था बेस्ट चिल्ड्रंस फिल्म. तो वो हमारी शुरुआत थी, लेकिन अभी कोशिश जारी है आगे जाके कुछ और बेटर करने का, बिगर एंड बेटर. तो मैं सेम उम्मीद आप सबसे करती हूँ, आपका जो फर्स्ट स्टेप है वो बहुत अच्छा रहे, जैसा आप चाहो वैसा फिल्म बनाना, कॉम्प्रोमाइज़ बिल्कुल मत करना. क्योंकि कभी कभी होता है कि आर्टिस्ट फाइनेंस इतना कुछ चीज़ें इन्वॉल्व होता है एक प्रोजेक्ट मेकिंग में, इंसान कहीं ना कहीं नहीं चाहते हुए भी कभी कॉम्प्रोमाइज़ कर लेता है, यार चलो ये नहीं हो रहा. लेकिन कभी मत करना, एटलीस्ट मतलब पूरा टाइम लगे चलेगा, लेकिन जितना टाइम लगे जैसा आपको मन है वैसा ही फिल्म बनाना. और जिनके साथ मन है लाइक माइंडेड लोगों के साथ काम करना, और जो एक्सट्रीमली प्रोफेशनल है उनके साथ ही काम करना, अदरवाइज 2 साल एक फिल्म निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है. और बस यही कहना चाहती हूँ. और आपका जो प्रेजेंस है वो पहली मोमेंट में मैंने देखा, ये कौन है जिनका आवाज इतना सेक्सी है, जिनका टॉल डार्क एंड हैंडसम भी है, उनके साथ आवाज भी है, ऐसा कॉम्बिनेशन बहुत कम मिलता है. जॉइनिंग आ इंडस्ट्री और इतना मुश्किल कदम ले रहे एक प्रोड्यूसर बनने का, तो हमारी इंडस्ट्री को उनका सपोर्ट करना चाहिए. एंड एज अ पार्ट ऑफ द फिल्म इंडस्ट्री आई विश देम ऑल द वेरी बेस्ट. बहुत अच्छा लगता है क्योंकि जैसे मैंने कहा अपने इंडस्ट्री को सपोर्ट करना बहुत अच्छा लगता है मुझे और बहुत इम्पोर्टेंट है, खास करके एक प्रोडक्शन के लॉन्च पे, क्योंकि प्रोडक्शन फिल्म प्रोडक्शन सबसे मुश्किल स्टेप है. Yes, my film Desi Magic will release very soon. It's under the banner Amisha Patel Productions, and usme main double role ka kirdaar kar rahi hu. To bahut din baad cinema mein ek nahi do do Amisha dekhne milenge, aur I hope ki mujhe utna hi pyar aur utna hi support mile apne fans se jaise hamesha milte aaya hai. Well, I feel that every woman should have her voice to speak and justice should be done. And I'm glad that people are coming forward with their stories because it gives others more strength. Thank you. कोई ना कोई तो है ही. अरे वीडियो भेज दे. अच्छा है ना? हाँ बोल देना. अच्छा नहीं है अल्लाह. सुनो ना, मेरे लिए काम करोगे? ये बैले पार्टा को देखे बोलोगे गाड़ी लाने के लिए. थैंक यू दीपेश. रोल रोल मैं चलता हूं.
सबसे पहले तो आपसे जानना चाहूँगा कि आज को लेके कितने एक्साइटेड है? आज को लेके इतना एक्साइटेड हूँ कि मैं आधा घंटा पहले मैंने कहा है कि मुझे इनविटेशन मिला है, आई थिंक 5:30 को मुझे इनविटेशन मिला है इसका, और मैं दौड़ते दौड़ते आई, भागते भागते आई, क्योंकि पहला स्टेप है इनका इस प्रोडक्शन में, और मैं उनको कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहती थी पर्सनली, चंद्रकांत जी और नीरज जी दोनों को, बहुत अच्छे लोग हैं और मैं चाहती हूँ उनके साथ हमेशा अच्छा हो और हमेशा खुश रहे। मैं अभी फ़िलहाल एक्टिंग तो नहीं कर रही हूँ, मैं खुद अपना प्रोडक्शन हाउस संभालने का कोशिश कर रही हूँ। हमने 2 साल पहले एक फिल्म बनाई थी बुधिया सिंह बॉर्न टू रन, जो एक ट्रू स्टोरी पे आधारित था, एक छोटी एक 5 साल के बच्चे के ऊपर जो उड़ीसा गवर्नमेंट ने बैन किया हुआ था उसको दौड़ने के लिए, मैराथन रनर, उसको नेशनल अवार्ड मिला था 2015 में बेस्ट चिल्ड्रंस फिल्म के लिए, और अभी हम लोग ट्राई कर रहे कुछ और कमर्शियल फिल्म बनाने का, स्क्रिप्ट के लिए वेट कर रहे, मिल गया तो उसी में ही लग जाऊंगे काम पे। और क्या ऐसी कोई पर्सनल मतलब कोई स्क्रिप्ट या ऐसी कोई चीज़ है जो अभी तक लॉन्च करना है या फिर प्रोड्यूस करना है? एक स्क्रिप्ट पे काम चल रहे हैं, अगर वो हो गया तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज क्या करेंगे, ढूंढते ही रहेंगे ऐसे। इट्स अ ट्रू स्टोरी? नहीं, ट्रू स्टोरी नहीं, वो थ्रिलर है। सो बीइंग अ पार्ट ऑफ द इंडस्ट्री नाउडेज, व्हाट इज गोइंग ऑन इन दिस, आई एम टॉकिंग अबाउट हैशटैग मी टू, व्हाट इज योर थॉट एंड व्हाट इज योर पर्सनल ओपिनियन? मी टू, देखिए हमेशा मुझे ऐसा लगता है कि हमेशा हमारे कंट्री को कुछ ना कुछ चालू करने के लिए किसी और का इंस्पिरेशन और किसी और का मोटिवेशन मिलना बहुत ज़रूरी है, लेकिन ऐसा ज़रूरत नहीं है। हॉलीवुड ने मीठू चालू किया तो इसका मतलब उसके बाद इन लोगों ने मीठू चालू किया, अभी तक साइलेंटली बैठे हुए थे। जब भी ऐसा होता है तब भी बोल देना चाहिए, ताकि इसमें डरने का क्या बात है, आपका कसूर थोड़ी आपके साथ ऐसा हुआ है, तो अगर किसी के साथ ऐसा फेस कर रहे चीज़ें तो आई थिंक तभी के तभी बोल देना चाहिए, सबको मालूम पड़ना चाहिए कि वो आदमी कैसा है। Thank you. Now for this project. Good evening, everyone. First of all, I think it's a lovely gathering, all of you, like it really looks good. And I feel really blessed to meet these guys. I mean, Chandrakant ji, and obviously, the gentleman who's well suited standing here. They all are amazing. My name is Anuj. Naam yaad nahi hai mujhe. My name is Anuj. No, I just meant because you're well suited, so I wanted to... Thank you so very much. And obviously the director, who is not here, where is he? I'm also waiting desperately for the director. He's one of the wonderful directors, but he got so busy by making so much for today's E that I think he got exhausted and he must be resting. I'm sure. But you know, wo kehte hai na, artists jo hote hai, wo hamesha apne alag hi duniya mein hote hai, so humare director aise hai. मैं यही कहना चाहूँगी कि मुझे बहुत ही अच्छा टीम मिला है, एंड आई फील रियली लकी टू बी वर्किंग विद देम, एंड आई थिंक द कॉन्सेप्ट ऑफ दिस मूवी इज सो अमेजिंग, सो डिफरेंट, एंड ऑब्वियसली द स्टोरी, वंस यू गाइस सी इट यू विल नो, व्हेन आई वाज गेटिंग माय नरेशन आई वाज ब्लोन अवे, एंड ऑब्वियसली द डायरेक्टर, ही इज अमेजिंग। आई जस्ट वांट टू से दैट आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू वर्किंग विद दिस अमेजिंग टीम, and can't wait to see the outcome. You will surely gonna surprise thank yourself. thank you, I'll do my best. Thank you, Giselle, thank you for coming, thank you. अरे जोरदार है, एक बार तालियां सर के लिए। ओम नमः शिवाय। शंभो। ओम नमः शिवाय। शिव शंभो। वाओ, व्हाट अ फैंटास्टिक वॉइस, इंद्रा जी आर सुपर्ब, सुपर्ब। थैंक यू सो मच अनुज जी, एंड थैंक यू शर्मा जी एंड मिस्टर शर्मा जी, थैंक यू सर। Thank you, Ravi. Please take your seat. Ravindra Bhatia ji.
Ravi Bhatia. Sorry, sir. My अरे आ जाओ और हमारे सामने एक ब्यूटीफुल गॉर्जियस आकृति भारती प्लीज कम ऑन द स्टेज गॉर्जियस माय प्लेजर आज तो मेरी लॉटरी लग गई है अगेन अ ब्यूटीफुल लेडी फ्रॉम कैनेडा द फ्लाइट मूवी पंजाबी मूवी शी इज द गॉर्जियस लेडी वेलकम हर भूख लग रही है दारों में उनके साथ मैं को डायरेक्टर था तो भी उन्होंने मुझ पे फेथ जताया है और ये मेरा उनसे प्रॉमिस है कि ये खूबसूरत और बहुत अच्छी फिल्म बना के दिखाएंगे ये टीम हमारे साथ है और बहुत अच्छे एक्टर्स भी हम साइन कर रहे हैं धीरे धीरे बहुत सारे लोगों से बातचीत चल रही है सर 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 आपका काम अभी देखा सर बहुत खतरनाक डर लग गया सर तो सर बहुत बहुत धन्यवाद चंद्रकांत जी का बहुत बहुत शुक्रिया मेरा पार्टनर जिस नाम से मैं म्यूजिक कर रहा हूँ नीरू तोशी राणा के नाम से मुझे बात आज से 15 साल पहले की याद आ गई जैसे रतन ने बोला चंद्रकांत जी के लिए 16 जून 2003 रात के 1:30 बजे मैं यहीं बैठा हुआ था जिस दिन मैं आया था और आज यहाँ खड़ा हूँ तो चंद्रकांत जी के लिए 4 लाइन बोलता हूँ वो लाइन है कि दर्दों की बारिशों में हमने खुद को नहाते हुए देखा है दर्दों की बारिशों में हमने खुद को नहाते हुए देखा है पहाड़ों से गिर के नालों से निकल के नदियों में बह के समुद्र में जाते हुए देखा है 15 साल पहले ये लिखा था